तो हेलो फ्रेंड्स, आपने पिछले वीडियो में देखा होगा हमारे इसी वजह के दो बच्चे अंडों में से बाहर आ चुके थे। तो रात में आ जाते हैं हम हमारे कॉलोनी में और हमारे कुछ बच्चे सो गए थे। तो हमने सोचा कि एक बार मटकी चेक करें कि आज तीसरा बेबी अंडे में से बाहर आया नहीं। तो हम जैसे ही मटकी चेक करते हैं तो हमें देखने को मिलती है उनके सिर्फ दो बच्चे और तीसरा बच्चा इनका अंडे में से बाहर आया ही नहीं। तो मेरा मूड सारा खराब हो जाता है और इनका तीसरा बेबी अंडे में से बाहर आएगा नहीं, ये भी कमेंट में बताए और वीडियो को लाइक करो यार और चैनल को सब्सक्राइब भी।